नमस्ते एवरीवन। अगर आपको भी सांस लेते समय भारीपन महसूस होता है, चेस्ट टाइट लगता है या थोड़ी सीढ़ियां चढ़ते ही सांस लगने लग जाती है या ब्रीदिंग स्मूथ नहीं लगती, सांस लेने में आपको जोर लगाना पड़ता है, तो ये शॉर्ट रूटीन आपके लिए है। ये रूटीन आपके लंग्स को एक्टिवेट और चेस्ट को ओपन करने में मदद करेगा। तो स्टार्ट करेंगे। फर्स्ट सुखासन में बैठ जाइए, स्पाइन स्ट्रेट, दोनों हाथ चिन्ह मुद्रा में। लंबा श्वास लेंगे और छोड़िए। चेस्ट ब्रीदिंग करेंगे। आराम से 8 से 10 बार डीप ब्रीथ करेंगे। अब आपका पूरा ध्यान आपके चेस्ट की तरफ। लंबा श्वास भरिए और धीरे धीरे श्वास को छोड़िए। चेस्ट को फुलाने की कोशिश कीजिए। Deeply inhale and exhale. Relax. Now, next आसन अर्ध चक्रासन करेंगे। खड़े हो जाइए। फर्स्ट करेंगे, दोनों पैरों में थोड़ा सा गैप रखेंगे। दोनों हाथ कमर के ऊपर रखिए। इनहेल करते हुए बैकवर्ड बेंडिंग करेंगे, लेग स्ट्रेट। होल्ड कीजिए यहां पे फॉर 15 काउंट। 1 2, ध्यान रखें चेस्ट ब्रीदिंग करते रहे, डीप ब्रीदिंग करते रहना है। 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 and 15। नाउ रिलीज। अब प्रोन पोजीशन में आएंगे, पेट के बल लेटिए। अब हम करेंगे भुजंगासना। दोनों पैर पास में, दोनों हाथ चेस्ट के बाजू में। इनहेल करते हुए अपर बॉडी को ऊपर उठाइए, यहां पे होल्ड करेंगे। चेस्ट ब्रीदिंग करते रहे। 1 2 3 4 15 काउंट के लिए होल्ड करेंगे। 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 and 15। Now release and relax in मकरासना। लंबा श्वास लीजिए और छोड़िए। नाउ सुखासन में आएंगे।
अब हम ब्रीदिंग एक्सरसाइज करेंगे। दोनों हाथ शोल्डर के बराबर में, दोनों हथेलियों को आपस में मिलाइए। अब इनहेल करते हुए दोनों हाथों को जितना हो सकता है उतना ओपन कीजिए। एक्सेल, श्वास छोड़ते हुए दोनों हथेलियों को वापस से मिलाइए। फॉर 10 काउंट। इनहेल, छाती में हवा को भरिए एंड धीरे धीरे श्वास को छोड़िए। 2। ये एक्सरसाइज आपके लंग्स की कैपेसिटी को बढ़ाएगी, तो कंटिन्यू करते रहे। एक्सेल। 3। इनहेल, श्वास लेते हुए दोनों हाथों को पूरा ओपन करेंगे एंड एक्सेल, श्वास छोड़ते हुए दोनों हथेलियों को मिलाइए। 4। इनहेल एंड एक्सेल। 5। श्वास लीजिए, श्वास छोड़ते हुए दोनों हथेलियों को मिलाएंगे। 6। Inhale and exhale. 7. Inhale and exhale. 8. Inhale and exhale. 9. Inhale and exhale. 10. Now release. लंबा श्वास लीजिए और छोड़िए। नाउ नाड़ी शोधन करेंगे। राइट हैंड नासिका मुद्रा में। क्लोज योर राइट नोस्ट्रिल। Inhale from left. Close left and exhale from right. Inhale right. Close right and exhale from left nostril. ये एक चक्र हुआ। 7 to 8 चक्र करेंगे। आराम से लंबा श्वास लीजिए। Slowly exhale. कोशिश कीजिए जितना आप श्वास ले रहे हो उससे ज़्यादा एक्सेल करना है, उससे ज़्यादा श्वास को छोड़ना है। आपको श्वास को रोकना नहीं है, श्वास लेना है और छोड़ना है। आपका पूरा ध्यान आपकी ब्रीदिंग की तरफ।
नाउ रिलैक्स। आप इस अभ्यास को 5 से 7 मिनट तक भी कंटिन्यू कर सकते हैं। नेक्स्ट करेंगे भ्रामरी। सन्मुखी मुद्रा लगाएंगे, ईयर लोब्स को बंद कीजिए। अब अपने टंग के टिप को अपर पैलेट से टच करके रखेंगे। इसके 7 to 8 राउंड करेंगे। आपको थ्रोट से हम्बिंग साउंड क्रिएट करना है। लंबा श्वास लीजिए, रिलैक्स। लंबा श्वास लीजिए और छोड़िए। अब हम एक बार ओमकार का उच्चारण करेंगे। लंबा श्वास लीजिए, दोनों हाथ रब करेंगे, अपनी आंखों पर रखिए। थैंक यू। मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। तब तक बने रहिए योगा फिटनेस विद विजेंद्र के साथ।